सोलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आददा मॉल। देख सकते हैं अभी बहुत सारा सेल लगा हुआ है। एंड ऑफ सीजन सेल, बहुत ही बढ़िया सेल लगा हुआ है। और इसके साथ साथ देख सकते हैं यहाँ पर जो है बच्चों का भी बहुत सारा जो है टॉयज़ का कलेक्शन फिर से आ गया है। देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बढ़िया टॉयज़ रहने वाला है बच्चों का। बहुत ही प्यारा प्यारा टॉयज़ रहने वाला है। देख सकते हैं कितना यूनिक यूनिक टॉयज़ वगैरह रहने वाला है। ये देखिए, और ऐसा ऐसा बहुत सारा टॉयज़ रहने वाला है। देख सकते हैं चेस वगैरह, कार वगैरह, और बहुत ही अच्छा अच्छा टॉयज़ वगैरह रहने वाला है बहुत ही अच्छे डिस्काउंट्स के साथ। कहाँ आना है आप लोगों को? तो आधा दाम मॉल आना है। एड्रेस मैं स्क्रीन पर दे दूंगा और फ़ोन नंबर भी स्क्रीन पर दे दूंगा। तो आप लोग जल्दी जल्दी आइए फटाफट। देख सकते हैं इधर एंड ऑफ सीजन सेल भी चल रहा है। आपको ये सारा का सारा प्रोडक्ट 50 से 70% ऑफ पर मिल जाएगा। सो आप लोग आइए जल्दी से जल्दी आधा दाम मॉल विजिट करिए और ये सबको लूट करके ले जाइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।